सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल इनलाइटनिंग आर्ट विद जावेद को और इस बेल आइकन को ज़रूर क्लिक कीजिए ताकि मेरे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको जल्द ही मिले। हेलो दोस्तों, मैं आज आपको बताने वाला हूँ वाटर कलर, और ये वाटर कलर की डिश है। इसके हम कैसे इसे हम अनबॉक्स करेंगे और इसे कैसे यूज़ करना है, क्या करना है, वो मैं आपको बताने वाला हूँ। ये मेरे पास है एक वाटर कलर, और ये बहुत ही बेहतरीन कलर हैं वाटर यूज़ के लिए। और ये जो है मेरे पास, देखिए यहाँ पर ये 20 ml के हैं और ये 12 शेड वाला बॉक्स है। और इसकी कीमत है, कहाँ पर है, इसकी कीमत है 620 रुपये। और दूसरा है मेरे पास एक है डिश, चलिए इसे खोलते हैं। ये वाटर कलर डिश है, ये बहुत ही बेहतरीन डिश है, बहुत ही बड़ी है। और इसका रेट देखेंगे हम कितना है। तो दोस्तों, इसका रेट है 105 रुपये। और ये मैंने ऑफलाइन ही ख़रीदी है, ऑनलाइन कोई साइट से नहीं लिया है। तो दोस्तों, हमें ये जो 12 शेड हैं, हमें इसे बॉक्स में ये जो दिख रहे हैं खाने, इसके अंदर हमें निकालना है और इसे सूखने के बाद यूज़ करते हैं। तो ये ऐसा इसलिए करते हैं कि ये जो कलर हैं सूखने के बाद हम इसे ज़्यादा दिनों तक यूज़ करते हैं। तो ये मैं बॉक्स खोल रहा हूँ, यहाँ पर देखते हैं अंदर। यहाँ पर खोलेंगे हम बॉक्स, काफ़ी अच्छी पैकिंग है इसकी। तो दोस्तों देखिए आप, यहाँ पर हैं 12 कलर, और इसके अंदर वाइट कलर शेड नहीं है, जैसे कि आप देख सकते हैं। यहाँ पर 12 कलर है, और ये वाइट कलर अंदर इसलिए नहीं होता है कि जो आर्टिस्ट हैं और जो आगे जो अच्छा वर्क करना चाहते हैं वो वाइट कलर का इस्तेमाल नहीं करते। वो इसलिए कि इसके अंदर जो वाटर कलर जिसे कहा जाता है, कि अंदर हमें पानी के पतला मिक्स करने से वाइट जो हम टोन यूज़ करते हैं वही इफ़ेक्ट आते हैं। और जहाँ पर हमें हाईलाइट छोड़ना है कलर, तो उस पर हम परफेक्ट वाइट छोड़ते हैं। आपको मैं आगे के वीडियो में बताऊंगा। तो चलिए हम इसे खोलते हैं। ये हम यहाँ से खोलेंगे, यहाँ पर ये हमने इसे खोल दिया है। अब इसे क्या करना है, हमें ये जैसे शेड हैं उसी तरीके से हमें यहाँ पर हमें डालना है। तो चलिए सबसे पहले हम लेते हैं यहाँ पर। तो मैं सबसे पहले यहाँ पर ब्लैक कलर निकालूंगा। और दोस्तों, हमें ब्लैक कलर जो है ये हमेशा कोने कॉर्नर पर ही रखना है इसे, क्योंकि अगर ये किसी और कलर में मिक्स हो जाते हैं तो ये कलर जो है ख़राब कर देंगे, दूसरे कलर इसे डैमेज कर देंगे।
और इसके बाद हम लेंगे यहाँ पर क्रिम्जन ब्लैक। तो हमारे शेड तैयार हो गए हैं। कितने? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12। तो ये हमारे 12 शेड की डिश तैयार हो गई है। अब इसे सूखने तक हम इसका वेट करेंगे, फिर उसको यूज़ करेंगे। तो दोस्तों उम्मीद है आपको ये आज की कलर की इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आई होगी। आप भी जब भी आप कलर के बॉक्स लेंगे तो आप जो कलर सेम कलर है उसे स्पेस देकर, या फिर स्पेस नहीं भी देंगे आप तो उसको एक लाइन से निकालेंगे। तो इससे क्या होगा, आपके कलर जो है डल नहीं होंगे। हम यूज़ करते हैं पानी से तो एक ब्रश में जो है कलर मिक्स हो जाते हैं, तो ये ख़राब नहीं होंगे, यानी वो डेड कलर नहीं होंगे। तो उम्मीद है दोस्तों आपको आज का वीडियो ये पसंद आया होगा। तो प्लीज़ इसे लाइक और सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों को ज़रूर शेयर कीजिए।